السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فاتحة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي المكي الهاشمي القرشي المدني السيد البهي والسراج المضيء نقطة دائرة الوجود صاحب المقام المحمود وصاحب الوقار والسكينة المدفون بأرض مدينة العبد المؤيد والمصطفى الأمجد ورسول المسدد أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الغر الميامين المنتجبين الأكرمين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال سبحانه تبارك وتعالى في محكم كتابه المبين وفرقانه المتين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين صلوات الله حالات حاضر مدنظر رکھتے ہوئے اور یہ وبا یہ پریشانی دنیا میں جو مصیبتیں پیدا ہوئی ہیں اور جو مظلومین پر ظلم ہو رہا ہے ان مظلومین کی نجات کے لیے کم از کم ہم کچھ تو نہیں کر سکتے ہیں دعا تو کر سکتے ہیں وقت دعا ہے لہذا سب مل کے پانچ مرتبہ پڑھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء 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 أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء إلهي وسيدي ومولاي وربي أسألك بحق الزهراء وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفار والمنافقين اللهم ارفع راية الإسلام اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين وانصر جيوش المؤمنين اللهم انصر قائد الخامنئي اللهم ادفع عنا الظالمين بالظالمين اللهم اشغل الظالمين بالظالمين
رب نجل مظلومین من الظالمین. اللهم آتنا خیر الدنیا والآخره. اللهم اشف كل مريض، اللهم اشف كل مريض بحق محمد واهل بيت الطاهرين بحق. اللهم صل على محمد وآل محمد. صلوات بجبر جبر محمد وآل محمد. صل على محمد وآل محمد. دیکھیے اللہ کے کائنات پروردگار عالم کا اولا ہم سب پر شکر واجب ہے، کتنا بھی شکر کیا جائے حق شکر ادا نہیں کر سکتا ہے، کیونکہ پروردگار عالم نے آج ہم کو امام حسین کے دسترخوان پر بلا کر امام حسین کا مہمان بنایا ہے. اس لیے کہ جس کے گھر میں انسان آتا ہے فرش عزا ہے، یہ گھر ہے کسی کا، کس کا گھر ہے بھائی؟ حسین کا گھر ہے. لہذا جس کے گھر میں آتا ہے انسان اس کا مہمان ہوتا ہے، جب مہمان ہوتا ہے وہاں دسترخوان بچھتا ہے. اب اس دسترخوان پر بہرحال ذمہ داری آپ کی ہے، خاص طور پر غور کیجئے گا. دو جملے پہلے عرض کروں تاکہ آپ کا ذہن الحمدللہ بلند ہو جائے. مولا کائنات علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، مالی ارن ناس ذا قرب الیہم طعام لیلا تکلف بعنارۃ المصابیح. میں دیکھ رہا ہوں جہاں دسترخوان بچھتا ہے، اور جب دسترخوان بچھ جاتا ہے کیسی کیسی نعمتیں سجتی ہیں، روٹی ہے، شرمال ہے، کیا کیا ہے. مولا فرماتے ہیں اگر یہ رات کا وقت ہے لائٹ چلی گئی، اگر لائٹ چلی گئی کوئی نہیں کھاتا، ہر ایک رک جاتا ہے. ارے بھائی کھاتے کیوں نہیں؟ کہا نہیں ہم نہیں کھائیں گے. کہا کیوں؟ کہا جب تک یہ چراغ نہ جلایا جائے، جب تک روشنی نہ ہو، جب تک لائٹ نہ ہو. کیوں؟ اس لیے نہ جانے ہمارے منہ میں کیا چلا جائے. بھائی کوئی کھاتا ہے؟ کیڑا ہے، مکوڑا ہے، چوہا ہے، چھچندرا ہے، کیا ہے سامنے؟ مولا فرماتے ہیں کوئی نہیں کھاتا. اس جسم کو جو غذا دیتے ہیں دسترخوان پر تو کوئی نہیں کھاتا جب تک کہ چراغ نہیں جلاتے. کئی فلا یحتمون بغذاء نفس. کیوں نہیں اس وقت غور کرتے ہو عقل کے چراغ میں؟ کیوں نہیں علم کا تیل ڈالتے ہو جب روحانی دسترخوان بچھتا ہے؟ جہاں روحانی دسترخوان بچھتا ہے وہاں کیوں نہیں عقل کے چراغ میں علم کا تیل ڈالتے ہو تاکہ دیکھو تم روح کو کیا دیتے ہو؟ لہذا عزیزان گرامی جہاں بھی یہ بات کیا ہم کو روح کی غذا ملتی ہے، کہاں پر؟ جو آپ سنتے ہیں وہ آپ کی روح کی غذا ہے، جو آپ دیکھتے ہیں وہ آپ کی روح کی غذا ہے. آپ دیکھیے کیا سنتے ہیں آپ، اگر وہی سنتے ہیں جس سے عقیدہ مضبوط ہوتا ہے تو روح مضبوط ہوتی چلی جائے گی. ایک صلوات تو بھیجیں بر محمد و آل محمد. لہذا دسترخوان پر آپ بیٹھے ہیں، سرکار سید الشہداء کے دسترخوان پر، اہل بیت کے دسترخوان. لہذا ذمہ داری محسوس کیجیے، ہماری ذمہ داری کیا ہے؟ تمہیں غذا دی جائے گی، مگر آپ کی کیا ذمہ داری ہے؟ چنانچہ حجت الاسلام والمسلمین برادر عزیز مولانا صبر حسین زیدی صاحب نے بہترین تقریر فرمائی، مگر اس کے ساتھ بار بار یہ جملہ کہا، جو بھی کرو معرفت کے ساتھ، جو بھی کرو عرفان کے ساتھ، جو بھی کرو پہچان کے ساتھ، چاہے پھر عمل تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، حج ہو معرفت کے ساتھ، نماز ہو معرفت کے ساتھ، فرش عزا پر بیٹھنا ہو معرفت کے ساتھ. مگر یہ انہوں نے مجھ پر چھوڑ دیا، معرفت کیسے حاصل ہوگی؟ یہ تو بیان نہیں کیا، ظاہر بہرحال ہمارے احترام میں، بہرحال میں تو بہرحال اپنے کو خوش نصیب سمجھتا ہوں. لہذا سنیے ہماری ذمہ داری کیا ہے، فرش عزا پر بیٹھنے والوں کی ذمہ داری کیا ہے اور میری ذمہ داری کیا ہے. ارشاد ہوتا ہے، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ. جب وہ سنتے ہیں جو فرش پر بیٹھتے ہیں یا مسجد میں آتے ہیں، جو سنتے ہیں کیا سنتے ہیں؟ مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، جو کچھ رسول پر نازل کیا گیا، جو کچھ حضور پر نازل کیا گیا. جب وہ سنتے ہیں تو آپ کا کام ہے سننا، مگر کیا سنیے؟ وہی سنیے جو ادھر سے آیا ہے. ایسا نہ ہو کہ ادھر سے ادھر سے آپ سنتے ہوں، نہیں. جب سنتے ہیں جو کچھ نازل کیا گیا رسول پر، تو ہوتا کیا ہے؟ ترى اعینهم تفیض من الدمع.
ऐ मेरे हबीब, आप देखेंगे जब वो सुनते हैं उनकी आंखों में आंसू भर जाते हैं, वो रोने लगते हैं। क्यों रोते हैं? क्या किसी ने मारा? क्या किसी ने डराया? किसी ने धमकाया? इसलिए रोते हैं। फर्श अज़ा पर बैठने वाले सुनते हैं, रोते हैं। रोना अज़ीज़ानी गिरामी कुरान किया, कुरान कह रहा है कि वो रोते हैं। मगर क्यों? मैं मौरफू मिनल हक, जब वो हक को पहचानते हैं। तो इसका मतलब ये है, जहां रोना है वहां इरफान हक है, जहां रोना है वहां इरफान हक है। जहां रोना नहीं, अरे कितना ही दावा करता जाए मैं आरिफ हूं, वो आरिफ नहीं हो सकता जब तक आंखों में आंसू न आ जाए। अरे शुक्र कीजिए अल्लाह का कि आप सुनते भी रोते भी हैं और दुनिया को बताते हैं कि हमने हक को पहचाना है। एक सलावत भेजिए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। ग्रामी क्या सुनते हैं? मा उन्जले रसूल, जो कुर रसूल पर नाजिल किया गया। तो रसूल पर दो ही चीजें नाजिल हो गई, जब हम गौर करेंगे। एक तो कुरान नाजिल हो गया, जिसको आप कुरान सामित कहते हैं, उसकी आयतें सूरह हम सुनते हैं, सूरह यासीन सुनते हैं, सूरह रहमान सुनते हैं। देखिए आपकी जिम्मेदारी है सुनना, और जब सुन लीजिएगा सूरह रहमान भी सूरह हम भी, लेकिन उसके साथ साथ दूसरा कुरान भी नाजुल हुआ, वो कुरानी विलायत है जिसकी आयतें भी हैं। अगर इसकी आयतें इस कुरान की, तो उसकी आयतें भी हैं। क्यों अज़ीज़ाने ग्रामी? इरफान हक किससे हासिल होगा? किस चीज़ से आप हक को पहचानिएगा? जिम्मेदारी है हक की मारिफत। तो जब उनको हक की मारिफत हो जाती है तो वो क्या कहते हैं? यकूलूना रब्बना आमन्ना, वो कहते हैं कि परवरदगार हम ईमान ला चुके, फक्तुमना माशाहिदीन, अब हमको हमारा नाम उनमें शामिल कर दे जो गवाही देने वाले हैं। एक सलावात भेजिए बर मोहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह कितने हक हैं मैं तो बयान नहीं कर सकता। हज का हक है, नमाज का हक है, माँ का हक है, बाप का हक है, हमसाये का हक है, आसमान का हक है, जमीन का हक है, नमाज का हक है, कितने हकूक हैं मैं बयान नहीं कर सकता। मगर एक हक जो मरकजी हक है, असल हक है, वो है वही हक जिसने अपने लिए कहा हुवल हक्कुल मुबीन। आप उसको कैसे पहचानिएगा? उसकी मारिफत कैसे हो? इसलिए कि वो ऐसे पर्दे में है, आंखों से दिखाई नहीं देता, कान से सुनाई नहीं देता, हाथ से टटोला नहीं जा सकता, जुबान से उसको चखा नहीं जा सकता। नहीं, तवज्जो फरमाया आपने। अरे मशाम को उसको महसूस नहीं कर सकते। एक सलावात तो भेजिए बर मोहम्मद वाल। अरे भाई पहचानने के तो यही जरिए हैं, मारिफत के तो यही जरिए हैं। मसलन आप मुझे देख रहे हैं, पहचान रहे हैं, एक खतीब है। लेकिन कुछ लोग बाहर होंगे जो मुझे नहीं देख रहे हैं मगर मेरी आवाज सुन रहे हैं, तो कान से पहचान रहे हैं, मुतवज्जे हैं कि नहीं? आंख से नहीं, कान से पहचान रहे हैं। लेकिन अगर आपको देखना है इस सालन में नमक ज्यादा है कि कम है, तो क्या आंख के पास ले जाइएगा? अच्छा कान के पास ले जाइएगा, फिर कहाँ रखिएगा? जुबान पर चख लिया, अरे नमक अच्छा है, अरे मीठा है, अरे कड़वा है, अरे तीता है, अरे कहाँ? आंख ने तो नहीं देखा, मुतवज्जे हैं कि नहीं? अब अगर आपको देखना है किसी चीज में खुशबू कैसी है, ऐसे खुशबू देखना है ना, भू इसकी कैसी है, तो क्या आंख से? नहीं। कान से? नहीं। जुबान से? नहीं। फिर मशाम के पास लाइए, मुतवज्जे रहिएगा, गुजारिश कर रहा हूँ, आए तर्स कर रहा हूँ, मशाम के पास लाइएगा। बस आपने सूंघ लिया, अरे इसमें अच्छी खुशबू है, अरे कहाँ, आंख से तो दिखाई नहीं दिया, मुतवज्जे के नहीं? तो आंख के लिए गैब है, अरे ये खुशबू कान से सुनाई नहीं दी, कान के लिए गायब है। इसका मतलब ये है कि जो गायब होता है वो गायब मुतलक नहीं होता, किसी के लिए गायब है, किसी के लिए हाजिर है।
किसी के लिए गैब है, किसी के लिए हाजिर है, तवज्जो है कि नहीं। लज्जत कैसी है, आंख के लिए गायब, कान के लिए गायब, जबान के लिए हाजिर। फूल में कैसी खुशबू है, आंख के लिए गायब, कान के लिए गायब, मशाम के लिए हाजिर। अरे अब अगर कोई फूल आपके सामने आ जाए, इनकार करो इसमें खुशबू नहीं। कहा क्यों, मैंने कहा दिखाई नहीं देती। तुम तो कहते हो तभी मानेंगे जब हम देखेंगे। अरे दिखाई नहीं देता, कहा अरे आंख के नहीं दिखाई देता, मशाम के लिए तो हाजिर है। अरे फूल की खुशबू अगर मशाम के लिए हाजिर, आप इंतजार नहीं कर सकते। आप अगर गुले इमामत पर्दे गैब में है, अरे गुले नर्जिस पर्दे गैब है, इनकार न करो कि दिखाई नहीं देता। इसलिए आंख के लिए गायब है, इंसानी ईमान के मशाम के लिए हाजिर है। एक सलावत भेजिए पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। बुलंद आवाज सलावत भेजिए इमाम ज़माना की शान में। मैंने भी कहा गुले इमामत, गुले नरजिस की खुशबू महसूस करने के लिए ईमान के मशाम की ज़रूरत है। आंखों से नहीं देख सकते, हमने ईमान से देखा, हमने मशाम से देखा। बहरहाल ये अर्ज कर रहा था, या हाथ के टटोलने से, तवज्जो सुनिएगा, या हाथ के टटोलने से, या आंख के देखने से, या कान के सुनने से, या जबान के चखने से, या मशाम से, इससे मालूम होता है। मगर वो तो ऐसा पर्दे में है, अरे वो ऐसा पर्दे में है, अगर ज़रा पर्दा सरक जाए, ना आसमान रहेगा ना ज़मीन रहेगी, तो परवरदिगार तब तेरी कैसे हमको मारिफत होगी, तेरी कैसे मारिफत होगी। कहा तुम कैसे चीज़ों को पहचानते हो। मैंने कहा हम जो पहचानते हैं उसके लिए कोई अलामत होती है, कोई निशानी होती है। आग को कैसे पहचाना, मैंने गर्मी से। सूरज को कैसे पहचाना, कहा रोशनी से। चांद को कैसे पहचाना, उनकी वो रोशनी से। हर चीज की अलामत है कि नहीं। उसने भी आवाज दी, मैंने भी अपनी आयतें बनाई हैं, उनको देखते जाओ, मुझे पहचानते जाओ। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। उनको देखते जाओ, मुझे पहचानते जाओ, उनकी मारिफत हासिल करते जाओ। आप बताइए उसके लिए आयतें क्या हैं, उसके लिए निशानियां क्या हैं, उसके लिए अलामतें क्या हैं, पहचान का जरिया क्या है। इरशाद होता है कुरान मजीद में, इन्ना फी खल्क समावाति वल अर्ज वाख्तिलाफ लैल वन नहार वल फुल्क लती तजरी फिल बहर बिमा यनफउन नास वमा अनज़लल्लाहु मिनस समाई मम्मा फअहया बिल अर्ज बाद मौतिहा वबस फीहा मिन कुल्ली दौ بتن وتصرف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والارض لآيات لقوم يعقلون। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद। ये अर्श की अजमत, ये आसमान की बुलंदी, ये जमीन की पस्ती, ये शमसो कमर की रोशनी, ये सितारों की चमक, ये खारों की खटक, ये गुलों की महक, ये दरियाओं का समुद्र चलना, ये समंदरों का मद जज़र। अरे कुरान मजीद बने बहसी बातें अर्ज की हैं, इन्हें इन तमाम चीज़ें क्या हैं। लआयातिन, ये निशानियाँ हैं। सूरज को देखो मुझको पहचानो, चांद को देखो मुझे पहचानो, तारों को देखो मुझे पहचानो, मगर ये निशानियां हैं किसके लिए, सबके नहीं। लआयातिन लिकौमिन याकिलून, उनके लिए निशानियां हैं जो साहिबान अक्ल हैं। लिहाजा निशानियां उनके लिए जो साहिबान अक्ल हैं। अब कौन है साहिबान अक्ल, अकल वाले कौन हैं? हमारी निगाह में सबसे बड़ा अकलमंद वो है जो जितना चिकड़मबाज हो। आज दिन में मैंने इतना कमाया, बड़ा अकलमंद है। अरे मैंने उसको धोखा दिया, इतना अकलमंद है। अरे मैंने ऐसा किया, अकलमंद है क्या, वही अकलमंद है? नहीं, अल्लाह के कायनात, अल्लाह अकबर कुरान मजीद में फरमाता है, तो मासूम तशरीफ फरमाते हैं अल हल यस्तवी अल्लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून।
क्या जानने वाले और ना जानने वाले बराबर हैं? क्या आलिम और जाहिल बराबर हैं? क्या नूर और जुल्मत बराबर हैं? सब कहेंगे बराबर हैं, मगर इन्नमा यतज़क्करु उलुल अलबाब, अक्ल वाले फैसला करेंगे नूर और जुल्मत बराबर नहीं है। जो नूर को नूर कहे, जुल्मत को जुल्मत कहे, अक्ल की पहचान है। जो जालिम को जालिम कहे, मजलूम को मजलूम कहे, वो साहिब अक्ल है। और जो जालिम को मजलूम को एक ही दर्जा दे, वो साहिब अक्ल नहीं है। तो इमाम फरमाते हैं हल यस्तवील लजीना यालमून, आलिम को है अहले बैत और अजीज जाने ग्रामी, जो उनके न जानने जो पहचानने वाले नहीं है, आलिम नहीं है, वो कौन है? दुश्मनान अहले बैत। तो इमाम फरमाते हैं साहिबान अकल हमारे चाहने वाले हैं। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले। बस तवज्जो फरमाइए, अब इरफान हक होगा इंशाअल्लाह। अब मैं आ गया अपनी मंजिल पर जिस पर मैं आपको लाना चाहता था। तो कुरान मजीद ने हमसे कहा, तवज्जो सुनिएगा, कुरान मजीद ने हमसे कहा सूरज को देखो मुझे पहचानो, ये मेरी आयत है, ये मेरी निशानी है, ये मेरी अलामत है। चांद को देखो मुझे पहचानो, ये मेरी अलामत है, ये मेरी निशानी है। तारों को देखो मुझे पहचानो, ये मेरी निशानी है, ये मेरी अलामत है। इनको देखते जाओ, मुझे पहचानते जाओ। चनाची जनाब इब्राहिम ने यही किया था, जब कौम के सामने आए तारों को देखा कहा ये खुदा, कह नहीं। फिर चांद को देखा ये खुदा, कह नहीं। फिर सूरज को देखा कहा ये बड़ा है, ये खुदा, कह नहीं। अज़ीज़ाने गिरामी, यकीनन कुरान मजीद की आयत है, सूरज भी आयत, तवज्जो सुनिएगा, चांद भी आयत, तारे भी आयत, निशानियां अल्लाह की, पहचानते जाओ इनको, अल्लाह समझ में आवेगा। मगर अभी मैंने अर्ज किया कि आग की पहचान अलामत है गर्मी, फूल की पहचान है खुशबू। क्या आपने कहीं देखा होगा कि आग आज जल जाए तो तीन दिन के बाद गर्मी फैल जाए? क्या देखा है? अच्छा, क्या आपने देखा है कि आज फूल खिल जाए 6 महीने के बाद खुशबू फैल जाए? नहीं। आप कहेंगे जैसे ही आग जलती है गर्मी फैलती है। तवज्जो फरमा रहे हैं आप, जैसे ही फूल खिलता है खुशबू फैलती है। इसका मतलब यह है जब से शय का वजूद है तब से निशानी का होना जरूरी है। जब से शय का वजूद है तब से अलामत का होना जरूरी है। जैसे चांद के लिए, जैसे सूरज के लिए, सूरज निकला रोशनी फैली, तवज्जो फरमा रहे हैं आप। तो या तो यह कहो जब से खुदा है तब से सूरज है, कहो जब से खुदा तब से सूरज, जब से खुदा तब से चांद, जब से खुदा तब से तारे। कह नहीं नहीं, जब से खुदा है तब से सूरज नहीं, वो बाद में बन गया। जब से खुदा है तब से चांद नहीं, वो बाद में बन गया। जब से खुदा तब से तारे नहीं, वो बाद में बन गए। तो अब ये बताइए, अगर सूरज बाद में बन गया, चांद बाद में बन गया, तारे बाद में बन गए, तो चांद के बनने से पहले कौन था जरिए इरफान? सूरज के वजूद में आने से पहले कौन था जरिए इरफान? तारों के वजूद में आने से पहले कौन था जरिए इरफान? अगर नहीं मालूम तो फर्श अज़ा से सुनो, सूरज तब जरिए इरफान बन गया जब वजूद में आ गया। सूरज से पहले वो जरिए इरफान और आयत जिसके इशारे से सूरज पलट के आ गया। सलावत भेजे बर मोहम्मद वाले। चांद तब बन गया जरिए इरफान जब वजूद में आ गया। चांद से पहले वो जरिए इरफान जिसके इशारे से चांद के दो टुकड़े हो गए। अरे तारों से, तारे तो तब बन गए जरिए इरफान जब वजूद में आ गए। तारों से पहले वो जरिए इरफान जिनके दर पर तारे उतरते थे। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो कौन था वो?
कौन था? तवज्जो सुनिएगा। तो जनाब इब्राहिम खलीलुल्लाह ने कौम को मारिफत दी, इरफान दिया, जरिया बनाया सूरज को, जरिया बनाया चांद को, जरिया बनाया तारों को। क्यों? ये वजूद में आ चुके थे, सूरज भी मौजूद था, चांद भी मौजूद था, तारे भी मौजूद थे। इब्राहिम ने कहा सूरज को देखो खुदा को पहचानो, चांद को देखो खुदा को पहचानो, तारों को देखो खुदा को पहचानो। अब ये है जरिया इरफान था, मगर जो सूरज से पहले, जो चांद से पहले, तो उन्होंने कैसे पहचाना? नहीं, तवज्जो फरमाइए, उन्होंने चांद से नहीं पहचाना, उन्होंने सूरज से नहीं पहचाना, उन्होंने तारों से नहीं पहचाना। पढ़िए दुआए सबा, हर रोज पढ़ाई कीजिए दुआए सबा, या मन दल्ला अला जातिही बिजाते, ऐ वो जात जिसकी जात को हमने जात से पहचाना। एक सलावत तो भेजे मर मोहम्मद वाले मोहम्मद। सबने चांद से पहचाना, सबने सूरज से पहचाना, सबने तारों से पहचाना, मगर हमारे मौला फरमाते हैं ए वो जात जिसकी जात को हमने जात से पहचाना। सूरज से नहीं पहचाना, मखलूकात से नहीं पहचाना, ना तेरी जात को तेरी जात से पहचाना। तो कैसे भाई, जात को आप जात से कैसे पहचानेंगे? मेरे मौला जरा फरमाइए। ग्रामी, ये मारिफत का मकाम है अल्हम्दुलिल्लाह। आसमान मारिफत पर आप जा रहे हैं तो एक सलावत तो भेजिए बर मोहम्मद वाल। तवज्जो फरमाइए। तो अजीजान ग्रामी, सूरज से पहले, चांद से पहले, तारों से पहले कौन जरिए इरफान? बाद में अर्ज करूंगा ये क्यों मानना जरूरी है, शायद कुत्ता वक्त न रह जाए, नहीं रह जाएगा, मगर एक मकाम आ गया मेरे लिए क्योंकि छेड़ा था मौलाना सफदर साहब ने मारिफत का मकाम। तवज्जो सुनिएगा। तो अज़ीज़ान गिरामी, अल्लाह ने आवाज दी, कुन तो कंजन मख्फिया। आपने ये हदीस बहुत बार सुनी होगी, लेकिन आज तो मेरी जुबान से सुनिए, सलावाद भेजिए। क्यों? यहां उलमा बैठे हैं, उलमा का बहरहाल भाई ऐसे छोड़ी छोड़ेंगे, गरेबान भी पकड़ सकते हैं आपके सामने, अगर थोड़ा थोड़ा एहतराम करेंगे, लेकिन बाद में पकड़ेंगे ना। लिहाजा अज़ीज़ान ग्रामी, हदीस है कुंतु कंज़न मख़फ़िया, मैं पोशीदा खजाना था, मैं पोशीदा खजाना था, फ़ाहबतन औरफ, बस मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊँ, मेरी मारिफत हासिल हो, फ़ख़लक़तुल ख़ल्क़, बस मैंने मखलूक को पैदा किया, बस मैंने मखलूक बनाई। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरा भी सवाल यही है, बताइए अव्वल मखलूक कौन है? हाँ, आपने ज़ाहिर से सुना होगा माशाल्लाह, सब बताते हैं अव्वल मखलूक कौन है, कहते हैं मोहम्मद औले, यही है अव्वल मखलूक है। माफ़ कीजिएगा, खल्क का लफ्ज़ कुरान मजीद ने वहाँ पर इस्तेमाल किया है जहाँ कोई चीज़ पहले से मौजूद है, जैसे हजरत आदम के बारे में फरमाया इन्नी खालिकुन बशरन मिन तीन, मैं बशर को खलक करने जा रहा हूँ, मगर कहे से मट्टी और पानी से, तो मट्टी पहले मौजूद है, पानी पहले मौजूद है। अब अगर आप कहेंगे मोहम्मद आले मोहम्मद को अल्लाह ने खलक किया, तो किस चीज़ से भाई? इधर आप कह रहे हैं अव्वली मखलूक है, उधर आप कहते हैं कि खलक किया, किस कि कौन क्या चीज थी, उससे पहले क्या चीज थी भाई? मिट्टी थी। अरे क्या था? कुछ नहीं। जब कुछ नहीं था तो खलक क्या मसला? मानना पड़ेगा तीन मरहले हैं, तुम तो कंजल मख्फिया। एक मरहला है कि मैं था, फाहबबतु, बस मैंने चाहा, ये दूसरा मरहला है, फखलकतुल खलक, तब मैंने मखलूक पैदा किया, या आसमान जमीन सब, ये तो बाद की बात है, मगर दरमियान में एक कड़ी है जिसको आप इरादा कहते हैं। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद। दरमियान में इरादा है ना, आप ज्यादा अर्ज नहीं करूंगा इरादे के। फिर तो अज़ीज़ान ग्रामी, अल्लाह ने आवाज दी, मैं तो खजाना, तो काहे का खजाना है? अब बताइए, रुपये का खजाना है, पेट्रोल का खजाना है, गैस का खजाना है,
चांदी का खजाना है, काहे का खजाना है खुदा। उसने आवाज दी, मैं अपने जलालो जमाल का खजाना, मैं अपने कमाल का खजाना हूं। एक सलावत भेजिए बर मोहम्मद वाले में। शायद मेरी आवाज, वो पीछे वाले जो है ना, ये बहुत कदर मरी करते हैं, बड़ा एहतराम करते हैं, इसलिए आहिस्ता सलावत भेजते हैं। जरा बुलंद आवाज सलावत भेजिए। अगर वो अपने जलालो जमाल का खजाना है, कुदरत का खजाना है, इल्म का खजाना है, हयात देने का खजाना है, हयात का खजाना है, इन्हीं चीजों का खजाना है, फिर उसने चाहा, ये चाहना क्या है जिज़ाने ग्रामे, और उसके बाद मखलूक को पैदा किया। तवज्जो से सुने, उलमा बैठे हैं इसलिए मैंने छेड़ा इस मसले को, शायद कि मुझे कोई इस्तिफादा हो जाए इनसे बाद में। तो अज़ीज़ाने ग्रामी, इसको, इस मसले को हल कर दिया हमारे पांचवें इमाम, इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम। हमारे पांचवें इमाम, इमाम फरमाते इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम, इसको हम इल्मी दुनिया में कहते हैं तशबीहुल माकूल बिल महसूस। यानी अगर ऐसी बात समझाना है जो सामने नहीं, उसको उससे समझाओ जो सामने हो, है ना। मसलन आपको ये समझाना है कि मसलन नजफ से आप करबला नहीं गए हैं, शायर से पूछा आपने, ये बताइए नजफ से करबला का रास्ता कैसा है, कैसी हाईवे है, कैसा रोड है। चुनाच वो तो बोल सामने ला के आपके सामने रख नहीं सकता है कि ऐसी रोड है, वो कहेगा जो आपके सामने है। मसलन वो कहेगा जैसे सुल्तानपुर से लखनऊ। देखिए ये वो नहीं हो सकता, वो ये नहीं हो सकता, क्या अर्ज करो खुदाया। वो है, ये है, सिर्फ समझाने के लिए है, वरना ये वो नहीं वो ये नहीं। तो इमाम ने इसीलिए फरमाया उलमा के लिए तशबीहुल माकूल बिल महसूस, फरमाया सुनो इरादा इलाही किस तरह जाहिर हुआ, कौन है, किस तरह पहचाना हमने। फरमाते हैं तुमने सूरज को देखा है? मैंने कहा हाँ देखा है भाई, सूरज निकलता है हर रोज, निकलता है, निकलता है कि नहीं। जब सूरज निकलता है, देखिए जब तक सूरज गायब है यानी निकला नहीं है, कोई पहचानता है सूरज को, कोई देख सकता है? मसलन जिसने कभी सूरज ही नहीं देखा हो, अंदर है नहीं। अब सूरज निकला, आपने सबने पहचाना है सूरज है, कैसे पहचाना, कहिए इस रोशनी से। तो रोशनी क्या है, यानी जो सूरज के अंदर कमाल है उसको जाहिर कर दिया। सूरज रोशनी को पैदा नहीं करता, सूरज रोशनी को खलक नहीं करता, बल्कि जो कुछ सूरज में है उसको जाहिर करता है। रोशनी है तो जाहिर करता है, गर्मी है तो जाहिर करता है, बस अल्लाह ने आवाज दी। इसी तरह मैं पोशीदा खजाना, जब मैंने चाहा कि मैं पहचाना जाऊं तो मैंने इरादा किया, इन्हें जहूर क्या किया, मैं अपने सिफात का खजाना हूं। सुनो मैंने क्या किया, मैंने खलक पहली मंजिल पर नहीं किया, बल्कि मैं रहीम हूं, इसकी किरण मैंने जाहिर की, वो रहमतन लिल आलमीन है। एक सलावत तो भेजें हमारे मोहम्मद वाले में। मैं रहीम हूं, उसकी किरण को मैंने फेंक दिया, वो रहमतन लिल आलमीन है। मैं बहुत बुलंद हूं, अलीउल अजीम हूं, उसकी तजल्ली को फेंक दिया, वो अली हैं। मैं फातिर हूं, इसकी किरण देखना है तो फातिमा है। अरे मैं साहिबी जमाल हूं, अपने जमाल की किरण को मैंने जाहिर किया, वो हसन हैं। मैं कदीमुल एहसान, उसकी तजल्ली हुसैन हैं। अरे मैं माबूद हूं, इबादत पसंद, उसकी किरण जैनुल आबिदीन है। अरे मैं आलिम हूं, इस खजाने में इल्म है, उसको मैंने जाहिर कर दिया, उसकी किरण मोहम्मद बाकर है। अरे मैं सादिक हूं, अगर देखना है कि मैं सादिक हूं कि नहीं, उसकी अलामत जाफर सादिक है। अरे मैं महफू करने वाला, बख्शने वाला, उसकी किरण मूसा काजिम है। मैं सरी और रजा हूं, इसकी किरण अली और रजा है। मैं
तकवा पसंद, उसकी तजल्ली मोहम्मद तकी है। मैं सुब्बुहुन कुद्दूस हूँ, उसकी किरण अलियुन नकी है। अगर मेरे जलाल की तजल्ली को देखना है, अस्करी जलाल को देखो, मैं क्या हूँ? हुवल हय्युल कय्यूम, मैं कय्यूम हूँ, हमेशा रहने वाला, उसकी किरण पर्दे में कायम ही कायम है। एक सलावत भेजें पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। मैंने इन चीज़ों इनको किसी चीज़ से खलक नहीं किया, बल्कि अपने कमाल को ज़ुहूर। तवज्जो से सुनिएगा, मगर एक जुमला तो कहने दीजिए। अज़ीज़ाने गिरामी मकाम पहचानिए, सूरज से किरणें निकलती हैं। तवज्जो से सुनिएगा, ये इमाम फरमाते हैं, इसी तरह समझो मोहम्मद आले मोहम्मद अल्लाह के कमालात की किरणें हैं, तजल्लियाँ हैं। मगर सुनिए, कोई इन किरणों को सूरज कह सकता है? अरे क्या कोई किरण को सूरज कह सकता है? मगर क्या सूरज से जुदा कर सकता है? अरे किरण को सूरज नहीं कह सकते, मगर सूरज से जुदा नहीं कर सकते। इसीलिए मिंबर पर आके बता दिया, नज़लूना अनि रुबूबिया, हमको रब न कहना, मगर रब से जुदा न समझना। एक सलावत भेजे पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। क्या कहने, वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, हैदरी जिंदाबाद, वाह वाह, अल्लाह अल्लाह। मुझको रब न कहना, हमको रब न कहना, मगर रब से जुदा न समझता। मेरे मौला तबाब क्या है, तवज्जो से सुनिएगा। फरमाते हैं कि दज़लूना अन रुबूबिया वदफउ अन्ना हुज़ूज़ल बशरिया, रब न समझना मगर अपना जैसा भी न समझना। अपना जैसा न समझना, भाई देखिए, किसी बड़े को अपना जैसा समझना एक्सीडेंट है, हादसा है भाई। किसी बुजुर्ग को अगर आपने अपना जैसा समझा, है ना, और जब बच्चे को जब कोई चीज़ नई नहीं आती ना, हर वक्त वो खेलता रहता। अब तो बाहर मोबाइल है। आज से 20 बरस पहले एक जवान को बाइक मिल गई, भाई स्कूटर मिल गया, दोपहिया। आप दिन में चला रहे हैं, रात में चला रहे हैं, अब रात में चलने लगे, अब हाईवे है, जा रहे हैं, अंधेरा छा गया, इसने लाइट जला दी, अब जा रहा है बाइक लेके, उधर से दो आ रहे थे, दो लाइट। इसने कहा, मुझ जैसे दो। कहा, मुझ जैसे दो, क्यों ना बीच से निकल जाऊं। ये कह रहा है मुझसे दो, मुझ जैसे दो। वो पुकार रहा है हॉर्न पर हॉर्न, अरे मैं तुम जैसा नहीं। वो बता रहा है, मैं तुम जैसा नहीं, मैं तुमसे बहुत बड़ा, मगर ये जिद है कि मुझ जैसा। अब जब बीच से निकलना चाह, अपना जैसा समझकर, अब जैसे ऐसी टक्कर मारी कि सर ही फूट गया। एक सलावत भेजिए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। बुलंद आवाज सलावत भेजिए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। तवज्जो से सुनिएगा, फिर मखलूक क्या है? ये तो इरादा हुआ बीच का, ये दरमियान में इरादा है। इसीलिए मौला ने मिंबर पर आकर फरमाया और माविया को खत में लिखा, पहचानो हमको। और इमाम ज़माना ने भी फरमाया, इन्नो नहनो सनायो रब्बिना, हम क्या हैं? मिट्टी से नहीं बने हैं, पानी से नहीं बने हैं, आसमान का हम पर साया नहीं, अर्श का साया नहीं, पानी का असर नहीं। इन्ना नहनु सनायु रब्बिना, हम अपने रब के जमाल और हुस्न की अदाएं हैं। मोहम्मद आले मोहम्मद, उसकी
उसके जमाल व हुस्न की अदाएं हैं, रहमत की तजली, इल्म की तजली, इज्जत की तजली, जलाल की तजली, जमाल की तजली, ये उसकी अदाएं हैं। फिर मखलूक क्या है? अली ने फरमाया, अब सुनो मखलूक क्या है, हम उसके जमाल की अदाएं हैं। वन्नासु बादु सनायुलना, और कायनात हमारे हुस्न की तजलियां हैं। एक सलावात भेजें पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। वन्नासु सनाई लाना, हमारी हमारी हमारे हुस्न की तजलियां कैसे मौला का नहीं देखा? जब हमको अल्लाह ने नूर अता, हमारा जहूर हुआ हमारे नूर का, अल्लाह की अदाएं जब सामने आ गई, हमने उसके तवज्जो सुनिएगा, उसके शुक्राने में सजदा किया तो जमीन बन गई, कयाम किया तो अर्श बन गया, आंखें खोली तो शमसो कमर बन गया, हम मुस्कुराए तो तारे बन गए, हमने सांस ली तो हवाएं चली। एक सलावात तो भेजे पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये सब हमारे हुस्न व जमाल की तजलियां हैं। ये क्या देख रहे हो? कायनात को क्या देख रहे हो? मौला फरमाते हैं अल्लाह अकबर, इसीलिए आवाज दी, पहचाना हमको, हमने उसको पहचानवाया। मैंने कौन जानता था? फरमाते हमने हामद की, वो महमूद बन गया, हमने सजदा किया वो मस्जूद बन गए, वरना किसको मालूम था कि वो महमूद है? हमने इबादत की वो माबूद बन गया, वरना किसको मालूम था कि वो माबूद है? फरमाते हैं हम काम करते गए, उसके नाम पढ़ते गए। एक सलावात भेजे पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये है माँ, बस इनको पहचानिए, इनकी मारिफत हासिल कीजिए। मगर क्या मारिफत? अल्लाह अकबर। यकीनन तो कुरान मजीद ने हमको बता दिया, अगर को पहचानना है बेहतरीन जरिया है। एक सलावात भेजिए, वक्त बस ज़्यादा नहीं लेना चाहता हूँ, मुझे एहसास है ये दूसरी मजलिस है, लेकिन बहरहाल मैं भी बहुत दूर से आया हूँ, आप भी बहरहाल दूर दूर से तशरीफ़ लाए हैं, अगर आप थक भी गए होंगे कम अज़ कम मेहमान नवाजी तो कीजिए ना। एक सलावात तो भेजिए बार मोहम्मद। तो ये आयतें कहां हमें नजर आएंगी? तवज्जो से सुनिएगा, कहां पहचान में आएंगे? फिर हमारी जिम्मेदारी क्या है? इनको देख के बस कुरान मजीद ने आवाज दी, सनुरीहिम आयातना फिल आफाक व फी अनफुसिहिम, उनके नफ्सों में, गुलाम रसूल के नफ्स में, हा? अली मोहम्मद के नफ्स में, अली अब्दुल रजाक के नफ्स में, अब्दुल जब्बार के नफ्स में आयत। क्यों? इसलिए तवज्जो से, कायनात को पढ़कर आप इल्म हासिल कर सकते हैं, मारिफत नहीं, अपने नफ्स को पढ़कर आप मारिफत हासिल कर सकते हैं। एक सलावात तो भेजें पर मोहम्मद। वाह बहुत अच्छा, वाह वाह। पहचानिए, बस मैं एक जुमला अर्ज करना, मुझे आगे बढ़ना है, ज्यादा नहीं आपको जहमत देना है। तो अजीजान गिरामी, बताइए नफ्स की पहचान, इसके बहुत से मराहिल हैं, मैं नहीं अर्ज ज्यादा करूंगा। हमारे बदन में नफ्स है कि नहीं? जवान ने बोला है कि नहीं? अरे अगर नफ्स नहीं रहेगा तो फिर मुंह पर कैसे रहेंगे भाई? तब तो फिर कहेंगे उठो उठाओ ले जाओ, है ना? नफ्स निकल गया, बेकार बदन। लेकिन ये बताइए, आपके जिस्म, मेरे जिस्म में, अब्दुल रजाक अब्दुल हलीम के जिस्म में नफ्स है कि नहीं? कहां पर बताइए, कहां पर जिस्म में, कहां पर? का सर में। तो पैरों में क्या है? का पैरों में। तो हाथों में क्या है? मुतवज्जे हैं कि नहीं? अच्छा आप कहिए हाथों में है, तो अगर हाथों में तो पैरों में तब नहीं? नहीं, तवज्जो आफरमा नहीं रहे, फलसफी बहस है बहरहाल, मगर मैं आसान कर दूंगा एक लम्हे में। नफ्स अगर आप कहेंगे सर में है, सिर्फ सर में है, तो पैरों में क्या है? फिर पैरों में है तो सर में क्या है? अब आप कहेंगे नहीं तकसीम है,
पूरे बदन में तकसीम है, सर में आधा, पैरों में आधा, आधा हाथों में। इसका मतलब अगर किसी का हाथ कट जाए 10% नफ्स चला गया। तो 10% इधर चला गया, पैर चब कट गया तो 10% और, अब 80% रह गया। आप कहेंगे नहीं बल्कि मुकम्मल है हर जगह, मगर ये नहीं कह सकते हैं कि यहां है वहां नहीं। हर जगह मगर कहीं नहीं, हर जगह मगर कहीं नहीं। अरे जब गुलाम रसूल का नफ्स इंसान के बदन में हर जगह है मगर कहीं नहीं, तो नफ्सुल्लाह कायनात में। एक सलावत भेजे बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। एक सलावत भेजे बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। नहीं तवज्जो फरमाया नफ्सुल्लाह। आप ये ना कहिए कि इराक में है तो हिंदुस्तान में नहीं, आप ना कहिए कि करबला में है तो नजब में नहीं, नहीं हर जगह मगर कहीं नहीं। दिखाई नहीं देता मगर है हर जगह, मगर कैसे, तवज्जो से सुनिएगा अज़ीज़ाने ग्रामी। तो अगर नफ्सुल्लाह हर जगह है तो पैगंबर ने फरमाया अगर न अली न होते, फातिमा का कोई कुफू न होता। तो अगर अली हर जगह है, फातिमा हर जगह। एक सलावत भेजे बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। शहजादे कौनैन हर जगह मौजूद हैं, यकीन अज़ीज़ाने ग्रामी हर जगह मौजूद है, इसमें कोई शक नहीं। चिनांचा आपने किताब पढ़ी होगी, जिम्मेदारी मिंबर की, अब मेरी जिम्मेदारी, अभी तक आपकी जिम्मेदारी अर्ज कर रहा था। देखिए मैं कश्मीर से आया, पता नहीं फिर आऊं या ना आऊं, मगर अगर किसी बच्चे के जहन में जरा एक बात मेरी पहुंच जाए मैं कामयाब हो जाऊंगा। तवज्जो से सुनिएगा, इतना हम मजालिस करते हैं, इतनी मजालिस है, इतनी शब्बेदारियाँ हैं, ये सब हम काम करते हैं, ये करना है, लेकिन जरा खतीब और ज़ाकिरीन और उलमा अपनी जिम्मेदारी महसूस करें। तो मैंने अर्ज किया मुश्किल कुशा हर जगह, मैंने नहीं पढ़ा मुश्किल कुशा किस तरह नफ्स करता है, मगर एक जुमला अज़ीज़ाने गिरामी, एक किताब छपी है शहाबनामा, शहाबनामा। ये पाकिस्तान के बहुत बड़े ऑफिसर रहे हैं, सफीर भी रहे हैं मुख्तलिफ ममालिक में, इधर उधर सफीर बहुत जगह पर, अयूब खान के ज़माने में, हमारे बच्चे नहीं जानते हैं उस ज़माने को। उसने पूरा लिखा है पार्टीशन कैसा हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ, अपनी डायरी छापी है शहाबनामे में, उसमें मुझे गर्ज नहीं। वो कहता है कि एक दिन में जुमे को चला गया। ये शिया नहीं है, ये सुन्नी भाई है। सुन्नी भाई कहता है कि मैं जुमे को चला गया, जैसे जुमे में दाखिल हो गया, नमाज जुमा चल रही, खुतबा जुमा चल रहा है, खतीब ने बहुत सी बातें की मगर उसमें एक बात ये कह दी जिसने मुझे इनकलाब पैदा किया, जिससे मेरे अंदर इनकलाब आ गया। वो क्या बात थी? खतीब ने यह कहा, देखिए दिल्ली में छपी हुई किताब, बाजार में है इस वक्त शहाबनामा, कहते खतीब ने यह कहा कि जमाने पैगंबर में अगर असहाबी किबार बड़े बड़े सहाबी कोई दरखास्त देना चाहते थे पैगंबर को और चाहते थे कि यह रद्द ना हो जाए, तो वो दरखास्त देते थे फातिमा के वसीले से, शहजादी के जरिए से वो दरख्वास्त देते थे। और जब रसूल के पास शहजादी के जरिए से दरख्वास्त पहुंचता था वो रद्द नहीं करते थे, यानी जो भी दरख्वास्त सहाबी हजरत जहरा को वसीला बनाकर पैगंबर को देते थे पैगंबर कबूल फरमाते थे। ये मौलवी साहब ने कहा, ये भी सुन्नी, बोलने वाला भी सुन्नी, सुनने वाला भी सुन्नी। बस एक मरतबा शहाब कहते हैं कि मुझे इनकलाब आ गया। मैंने कहा अरे मेरे भी तो बहुत सी हाजतें हैं, मेरी भी तो बहुत सी दरखास्तें हैं, मेरी भी बहुत सी मुश्किलात हैं, लिहाजा मैं क्यों ना दरखास्त दूं। लिहाजा जैसे ही जुमा तमाम हो गया तो मैं मस्जिद में एक तरफ गया, मैंने मुसल्ला बिछाया, चंद रकत नमाज पढ़ी मैंने हदिये फातिमतु जहरा, चंद रकात और मैंने हदिया किया जनाब फातिमा जहरा को। मेरे अजीजो आप कितना अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं, नवा भी पढ़ते हैं, मातम भी करते हैं, लेकिन कभी आपने कोई नमाज पढ़ी हदिये फातिमतु जहरा, कोई हदिया भी दिया कीजिए, यकीनन ये सब हदिया है। कहते हैं कि मैंने जैसे चंद्रकात नमाज पढ़ी उसके बाद मैंने हाथ उठाए, मैंने कहा परवरदिगार
शहजादी की रूह को मेरी तरफ मुतवज्जा फरमा दे। और मैंने अपनी दरख्वास्त पेश की, शहजादी मेरी ये दरख्वास्त है, ये पहुंचा दीजिए। मैंने अर्ज किया, ये 100 बरस का पहले वाकया नहीं है, 47 के बाद का वाकया है, पार्टीशन के बाद का वाकया है। अजीजाने गिरामी, अब मुझे पूरा सन याद नहीं है, बड़ा 47 के बाद, आज़ादी के बाद का वाकया। फरमाते हैं कि मैंने कहा, शहजादी ये मेरे दरख्वास्त है, ये रसूल की खिदमत में पहुँचा दीजिए। क्या मैं निकल आया? जैसे मैं निकल आया, बस अजीजाने गिरामी, एक जुमला पहले इस खतीब ने, चाहे वो भी रहा हो, कम से कम एक इंसान को फातिमा की तरफ बुलाया तो। हम इतने मेंबर पर रहते, हमने कितने लोगों को बुलाया, हमने कितने लोगों को बुलाया, कितने लोगों को दावत दी। अभी मैंने एक जगह मजलिस में अर्ज किया था, हमारी जिम्मेदारी क्या है, एक सलावत तो भेजिए पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। वक्त तमाम होने जा रहा है, वक्त तमाम होने जा रहा है, मगर एक जुमला अर्ज करना चाहता हूँ। अजीज साने ग्रामी, चनानचे हमारी जिम्मेदारी जुलूस निकालते हैं, आप अलम उठाते हैं कि नहीं, उठाते हैं कि नहीं? मतलब क्या है आलम का? बोले बोले, आलम का मतलब क्या है? जवान बोले, बस मासीन मारना, सीना पीटना, बस बताए आलम है क्या? गौर कीजिए, फिक्र कीजिए, यहां पर आइए और इल्म ले लीजिए, रूहानी गजा ले लीजिए, उलमा से कहिए मैं रूहानी गजा दी। सुनिए, जिस मुल्क का वजीर आजम जिंदा होता है, सदर जिंदा होता है, झंडा खड़ा होता है, और अगर किसी मुल्क का वजीर आजम या सदर मर जाता है, झंडा झुक जाता है ना, झंडा झुक जाता है, मुतवज्जा है कि नहीं? तो झंडा जहां झुक गया, इसका मतलब सदर मर गया, वजीर आजम मर चुका है। जहां झंडा खड़ा है, अरे हिंदी में झंडा कहिए, अरबी में आलम, तो जहां आलम खड़ा है वो ऐलान है कि हमारा सरदार जिंदा है। हमारा सरदार पर्दे गैब में जिंदा है, आ जाओ आ जाओ। आलम बुलाने का नाम है, आलम बुलाने का नाम है, भगाने का नहीं। लिहाजा मजलिसों में ऐसा जुमला न कहिए कि कोई आया हुआ भाग जाए। खैर, इमाम जमाना को क्या जवाब दीजिएगा? इमाम जमाना कहें कि आप आलम लेके चलते थे, लोगों को मेरी तरफ बुलाना चाहिए था, भागवा भगाते थे। नहीं, हिंदू को बुलाइए, ईसाई को बुलाइए, गैर मुस्लिम को बुलाइए, सुन्नी को बुलाइए, हनफी को बुलाइए, सबको बुलाइए। ऐसा जुमला न कहिए कि आया हुआ भाग गया हो। लिहाजा हमारी जिम्मेदारी खुतबा की यह है, अगर इस पे खतीब ने इसको मुतवज्जा कर दिया कि मुश्किलात का हल है फातिमा, हमने कितने लोगों को मुतवज्जा कर दिया? शब्बेदारी करके देखिए, किसी को मुतवज्जा किया कि नहीं आपने? बहरहाल अजीजाने गिरामी, शहाब बयान करता है, लिखता है किताब में, कहता मैं निकल गया, एक दो हफ्ता गुजर गया, मैं भूल ही गया था कि मैंने क्या किया था। लेकिन 2 हफ्ते के बाद जर्मनी से मेरे पास खत आया। जर्मनी में मेरी भाभी है, पहले वो गैर मुस्लिम रही, फिर वो मुसलमान हो चुकी है, तिलावत कर रही है, दीनदार है, उसका खत आया। जवानों सुनो, कहा जर्मनी से खत आया, उसमें लिखा था, शहाब मैं तुम्हारी भाभी हूं, शहाब मैं आज रात को ख्वाब में फातिमा जहरा के साथ थी, और शहजादी ने मुझसे कहा अपने देवर को लिखो तुम्हारी दरखास्त मैंने रसूल की खदमत में पहुंचा दी। नहीं तवज्जो फरमाई, आपने इस जुमले की कदर नहीं की। सुना आपने, ये न कहिए कि फातिमा मर चुकी हैं, हर जगह मौजूद हैं, हर जगह। बस अजीजाने गिरामी, लिहाजा जिम्मेदारी क्या है? कहा हमने तुम्हारी दरखास्त पहुंचा दी जो रसूल की खदमत में, इसका मतलब ये है कि शहजादी आज भी जिंदा हैं, आज भी जिंदा हैं, आज भी हर जगह मौजूद हैं। आप बताइए, अगर आप दरख्वास्त देना चाहते हैं किसके जरिए, दे दीजिए शहजादी के जरिए, दे दीजिए शहजादी के जरिए, दे दीजिए। किस तरह दीजिएगा? 2 रकअत नमाज पढ़ा कीजिए, 2 रकअत नमाज पढ़िए,
नमाज सुबह की तरह, नमाज सुबह की तरह नौ नमाज दे, जैसे नमाज सुबह पढ़ते हैं, जो भी सूरह आपको याद है सुबह के बाद, इशा के बाद, रात में जब आपके पास वक्त हो, दो रकत हदीए फातिमा जहरा, दो रकत नमाज इस्तगासे फातिमा जहरा, जैसे आपने सलाम अदा किया सलाम अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह, पेशानी सजदे में रखिए, सौ मरतबा कहिए या फातिमा या फातिमा या फातिमा, उसके बाद दाई पेशानी रखिए, सौ मरतबा कहिए या फातिमा या फातिमा या फातिमा, फिर बाई पेशानी रखिए, सौ मरतबा कहिए या फातिमा या फातिमा या फातिमा, फिर पेशानी रखिए, 110 मरतबा कहिए या फातिमा, मगर उस तरह पुकारिए जिस तरह आप उसको पुकारते हैं जो सामने होता है, पूरे वजूद के साथ, बस खत्म किया मजलिस को, खत्म किया मजलिस को, अब ज्यादा ज़हमत नहीं देना है, पुकारिए, फिर देखिए आपके मसाइल हल होते हैं कि नहीं, फिर देखिए आपकी मुश्किल कुशाई होती है कि नहीं। मगर मेरी एक गुजारिश है, मेरी एक गुजारिश है, उसने भी पुकारा शहजादी को, आप भी पुकारेंगे, मगर जब वो पुकार रहा था उसको नहीं मालूम था कि शहजादी कितनी जख्मी है, मगर आप पहचानते हैं, आप जानते हैं कितनी जख्मी है। अरे जख्मी थी नहीं, जख्मी हैं, ये न कहिए शहजादी जख्मी थी, सुन सकते हैं, आयतुल्लाह फिरोज आबादी सैयद हैं, आले रसूल हैं, वो लिखते हैं 50 बरस पहले का वाकया है, वो लिखते हैं कि एक जगह मजलिस हो रही थी, मैंने ख्वाब देखा कि एक जगह मजलिस हो रही है, मैं भी गया, मजलिस शुरू हो गई, मैंने पूछा मजलिस क्यों नहीं शुरू हो रही है, कहा कि अभी हुसैन की वालिदा तशरीफ नहीं लाई है, फरमाते हैं शहजादी तशरीफ लाई, शहजादी तशरीफ लाई, मजलिस शुरू हो गई, मजलिस ख़त्म भी हो गई, सब लोग चले गए, मगर मैं रुक गया, शहजादी ने मुझे देखा, कहा बेटा तुम तो सैयद हो मेरे मेरे लाल, तुम अपने घर क्यों नहीं जाते, फरमाते मैंने कहा दादी अम्मा एक सवाल, एक सवाल, कहा बेटा पूछो, कहा दादी अम्मा जाकिरीन बयान करते हैं कि आपके बाबा के शहादत के बाद किसी ने आपके बाजू पर ताजियाना मारा, आपका ताजू टूट चुका है, ये रिवायत सच्ची है, फरमाते शहजाद ने कहा बेटा करीब आओ, करीब आओ, आस्तीन को बुलंद किया, बेटा अभी तक जख्म मौजूद, अज़ादारो आज तक जख्म मौजूद है, आज तक जख्म मौजूद है, अल्लाह अकबर, मगर ये जख्म कितना सख्त था आप जानते हैं ना, ये जख्म कब लग गया, ये जख्म कब आ गया जहरा के बाजू पर, जब जालिम आ गया और शहजादी दरवाजे के पीछे थी तो जालिम ने दरवाजा गिरा दिया, शहजादी दरवाजे के नीचे आ गई, जालिम दरवाजे पर चढ़ गया, अंदर चला गया, अली के गले में रस्सी डाल के खींच के ला रहा है, जैसे ही शहजादी ने देखा इमाम को ले जा रहे हैं, मौला अली का दामन पकड़ा, मौला मैं जाने नहीं दूंगी, शहजादी ने दामन पकड़ा, मौला मैं जाने नहीं दूंगी, मगर आप जानते हैं ना शहजादी बैठी बैठी नहीं है, शहजादी खड़ी नहीं है, जमीन पर लेटी हुई है, जालिम ने जैसे ही देखा कि शहजादी दामन नहीं छोड़ रही है, अली को झटका दे दिया, अरे जैसे अली को झटका दे दिया जहरा घसीटती हुई शहजादी फर्श पर घसीटती चली गई,
मगर जालिम ने देखा फिर भी दामन नहीं छोड़ रहे हैं, फिर भी दामन नहीं छोड़ रहे हैं। बस एक वरदा जालिम ने ताजियाना उठाया, ऐसा मारा बाजू टूट गया, दामन छूट गया। जज़ाकुम रब्बकुम, जज़ाकुम रब्बकुम अज़ादारो। शराबी शहजादी ने अपने को संभाला। हसन ने पूछ रही हैं, ऐन अली इमाम हैं कहाँ? इमाम हसन ने कहा अम्मा उनको ले गए, इधर से ले गए। अब जहरा गई पीछे पीछे, दरबार में पहुंच गई। अरे अली को छोड़ो, अली को छोड़ो। अरे वो ये वही जहरा हैं जिसके लिए रसूल खड़े हो जाते थे, मगर आज कोई नहीं कह रहा है जहरा बैठ जाइए। जहरा दरबार में, इमाम हसन 8 बरस के, हुसैन 7 बरस के, ज़ैनब 5 बरस की उस दरवाजे को देख रही हैं जिस दरवाजे से जहरा भी गई, अली भी गए। अरे अम्मा गई अभी नहीं आई, बाबा गए अभी नहीं आए। इतने में देखा शहजादी तशरीफ़ ला रही हैं। अरे जैसे देखा शहजादी तशरीफ़ ला रही हैं, इमाम हसन ने दामन पकड़ा। अम्मा अम्मा, आप जानती थी कि ये आपकी बात सुनेंगे नहीं, आप गई क्यों? कोई जवाब नहीं दिया, आगे बढ़ गई। इमाम हुसैन ने दामन थामा। अम्मा आप जानती थी कि आपसे गवाह मांगेंगे, आप कहां से लाती? कोई जवाब न दिया, आगे बढ़ गई। ज़ैनब ने दामन थामा। अम्मा एक सवाल, अम्मा एक सवाल, अम्मा ये बताइए कितनी देर दरबार में खड़ा रहना पड़ा? अरे ये सुनना था, जहरा ने सर पकड़ा, जमीन पर बैठ गई, दस्ते मुबारक को ज़ैनब के नन्हे नन्हे पैरों पर रखा। अरे बेटी सवाल मत करो, इसलिए मैं थोड़ी देर खड़ी थी, तुम थक जाओगी। अरे करबला, करबला से कूफा, कूफा से शाम, आज़ादारो वो वक्त आ गया। ज़ैनब करबला से चली, कूफा पहुंची, कूफे से चली, शाम पहुंच गई। एक मर्दा ज़ैनब थक गई, दीवार का सहारा लिया, मदीने का रुख किया, मदीने का रुख किया। अम्मा अम्मा कब्र से निकल जाइए, इसलिए जो आपने फरमाया था वो सच होकर रह गया। अम्मा मगर एक सवाल और, ये बताइए जब आप दरबार में खड़ी थी किसी भाई का सर तो सामने न था? अरे मेरे सामने अकबर का सर है, असगर का सर है, भैया का सर है। السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين। परवरदिगार तुझे वास्ता है मोहम्मद व आल मोहम्मद का। परवरदिगार हम पर अपने रहमत को नाजिल फरमा, तमाम मोमिन मोमिनात पर अपने रहमत को नाजिल फरमा। परवरदिगार तुझे वास्ता है मोहम्मद व आल मोहम्मद का। हमारे इन आंसुओं को कबूल फरमा, इस मजलिस को कबूल फरमा, जो कुछ हमने बयान किया इसको कबूल फरमा। बीमारों को शफाए कुल्ली इनायत फरमा, हमारे दिलों को हुजूर के नूर से मुनव्वर फरमा, मोहब्बत अहले बैत से हमारे दिलों को आबाद फरमा। तमाम मोमिन मोमिनात जो से चले गए हैं उन पर अपनी रहमत नाजिल फरमा, ख़ास तौर ये मरहुमा हैदरी बेगम, इनके कब्र को मुनव्वर फरमा। जो कुछ हमने बयान किया इसको सजा के हम इमाम जनाब फ़ातिमा ज़हरा की खिदमत में पेश करेंगे, और उसका सवाब तमाम मोमिन मोमिनात ख़ास तौर हैदरी बेगम बिनते महताब हुसैन खान साहब की रूह को ईसाल फरमाएँ बहक सूरतिल मुबारकतिल फातिहा।
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد كذلك الله ربنا اللهم انا نهدي هذه القراءه وهذه الروضه الى روح المقدسه فاطمه الزهراء وبصوابها الى ارواح المؤمنين والمؤمنات سيما الى روح حيدري بيغم بنت مهتاب حسين خان بحق اللهم صل على محمد وآل محمد.